जाजपुर काणी नदी में 70 फुट्र घाई जोगु दशरथपुर अंचल लोकंकर दुर्दशा बढ़ी जाइछि। बैतरणी नदीर विपद संकेत उपरे थिबारु विपद टली नाही। अहियास, मल्लिकापुर, कसपा, महंतीपाटना, सुसुआ, दुदुरा अंटा आदि पंचायत बन्यारे प्रभावित होइछि। पाखापाखि 19 पंचायत प्रभावित होइछि। एबे भी गाँव में लहड़ी मारुछि बन्या जल। इस संपर्क में अधिक सूचना देवाई आम सहित सीधा सड़क रहुंट जाजपुर सहयोगी सुरेन्द्र सामल। सुरेन्द्र, जहाँ गतकाली घटना रही 70 फुट्र घाई सृष्टि होता काणी नदी में गोटे प्रकार अनेक गाँ बन्या घेर रही अनेक गाँ विच्छिन्न हो जाते। वर्तमान स्थिति कौन रही जानापी चाहबू। देखो गतकाली जितेबाला जो बैतरणी नदीर बन्या जल बन्या स्थिति उपजी से जो शाखा रही काणी नदी से काणी नदीर जो रही दशरथपुर अहियास दराग निकट में एक घाई सृष्टि होता है। 20 फुट्र प्रथम घाई होता है आस्ते आस्ते बढ़ी पाखापाखि 70 फुट्रे छुईला जो थे कि पाखापाखि जदि कहबा प्रथम 4टी पंचायत पूरा बाह्य जगत विच्छिन्न होता परवर्ती समय आस्ते आस्ते बढ़ी पाखापाखि 19टी पंचायत बर्तमान जलमग्न होती बन्या जल प्रवेश करी जो थे कि अनेक लोक प्रभावित होती पाखापाखि जहाँ सूचना दौले दशरथपुर वीडियो सूचना देते पाखापाखि 6000 ऊर्ध्व लोक बर्तमान स्थानांतरित कर रंधा खाद्य शुक्ला खाद्य व्यवस्था कर प्रशासन पक्षर। किंतु अन्यपटे कहवा प्रत्येक समय आम देखा जितेबाला नदी में बन्या आसे बैतरणी नदी में बन्या जल आसे से प्रथम दशरथपुर अंचल ही आफेक्टेड होता है। ये जो तलिया अंचल जेहेतु रही दशरथपुर अंचल ब्लॉक अंचल तेणु ये अंचल लोक मैंने अनेक प्रभावित होता जदिव आज जो बैतरणी नदीर विपद संकेत तले प्रभावित होची बन्या जल किंतु सतर्क संकेत उपर बन्या जल प्रभावित होची तेणु कोना कोटी लोक मैंने नाइनतर असुविधार सम्मुखीन होती। अन्यपटे देखिए ओके आपण खबर पर नजर रखु सुरेन्द्र। बहुत बहुत धन्यवाद। सुरेन्द्र सामल आम सहित रही खबर को अधिक सूचना रखुले एबे भी समान स्थिति गोटे प्रकार जारी रही है।